गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडेस चैप्टर्स नेम इज़ द एशेज दैट मेड ट्रीज ब्लूम, पेज नंबर 200। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। इन द गुड ओल्ड डेज ऑफ द डायमोस देयर लिव्ड अ कपल, एन ओल्ड कपल whose only pet was a little dog. Having no children, they loved it as though it were a baby. The old dame made it a cushion of blue crepe and a mealtime muko, for that was its name, would sit on it as snug as in cat. Basically, this story is about a old couple who has a pet dog, okay, and there are the old couple has neighbors who causes trouble for them, and because of their troubles the dog died. And the spirit of the dog helped and support their masters. Masters means their the old couple in unexpected ways. Okay, so in paragraph 1, it says that in Japan, in 19th century in Japan, there is a wealthy landowners who are called daimyos, theek hai na. So they lived in 19th century, there was a old couple who lived with their dog whose name is Muko, theek hai. And this old couple do not have any child, so they loved the dog as their child, and they made a cushion for that dog where he can rest or where he can take rest or sleep. They prepared meal for Muko, and that dog sits on the cushion while having meal, lunch or dinner, and he was very comfortable. He was really comfortable with the old couple. The kind people fed the pet with tidbits of fish from their own chopsticks and all the boiled rice it wanted. Thus treated, the dumb creature loved its protectors like a being with a soul. Acha, what is tidbits? Tidbits are small pieces of food. So the old couple, when they have their dinner or lunch, they feed their dog tidbits. Tidbits are small pieces of fishes, hai na? They feed Muko small pieces of fish from their own chopsticks, and they also feed him boiled rice. Basically, they are treating this dog as a human being, theek hai. And this dog also protect the old couple in a humanly ways. एक couple था जापान में 19th century में, उन लोगों के पास एक dog था, ठीक है ना, ये आपको मैं explain कर रहा हूँ हिंदी में. उनके पास एक dog था और उनके कोई बच्चे नहीं थे, तो उन लोगों ने इस dog को ही अपना चाइल्ड मान लिया था, और वो
एज अ चाइल्ड उसको ट्रीट करते थे। उन लोगों ने डॉग के लिए कुशन बनाया था जहाँ वो रेस्ट करता था और अपना खाना वहीं बैठ के खाता था, ठीक है, और बहुत ही कंफर्टेबल पोजीशन में रह के, मतलब वो कुछ वहाँ रहता था, वो बहुत ही कंफर्टेबल होके। और जो कपल था वो उसको फिशेस, अपने चॉपस्टिक जो वो खुद खाते थे बेसिकली, वो उसको खिला देते थे। फिश था, राइस थी, है ना, तो ये सब खिला देते थे। और ये जो डॉग था उसको वो लोग बहुत प्रोटेक्ट करते थे जैसे कोई ह्यूमन चाइल्ड है वो उनका, जैसे ह्यूमन बीइंग अपने चाइल्ड को प्रोटेक्ट करते हैं वैसे ही ओल्ड कपल उस डॉग को प्रोटेक्ट करते थे। नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए। द ओल्ड मैन बीइंग अ राइस फार्मर वेंट डेली विद हो और स्पेड into the fields, working hard from morning until o tento sama matlab as the sun is called had gone down behind the hills. Every day the dog followed him to work, never once harming the white heroine that walked into the footsteps of the old man to pick up the worms. From the old fellow was patient and kind to everything that had life and often turned up a sword on purpose to give food to the birds. अब क्या था कि जो old man था, he was a farmer, he was a राइस फार्मर, ही ऑन अ डेली बेसिस ही गोज टू हिज फील्ड इन द मॉर्निंग एंड कम्स बैक आफ्टर द सन सेट्स, एंड व्हेन ही गोज टू हिज फील्ड एवरी मॉर्निंग हिज डॉग फॉलोड हिम एंड ही नेवर एवर हार्म द वाइट हीरोन वाइट हीरोन। अच्छा, हीरोन्स मीन लार्ज वेडिंग बर्ड विद अ लॉन्ग नेक एंड लॉन्ग लेग्स। बेसिकली ऑन द वे ही मेट विद वाइट हीरोन, मतलब वाइट बर्ड, एंड द डॉग डिडंट हार्म दैट वाइट बर्ड। And when in the morning the old man goes to his field, he picked up few worms, okay, and he never harm anything which has life. Sometimes the old person gave food to the bird also. One day the dog came running to him, putting his paws against his legs and motioning with his head to some spot behind. The old man at first thought his pet was only playing and did not mind it. But the dog kept on whining and running to and for and fro for some time. Then the old man followed the dog a few yards to a place where the animal began a lively scratching, thinking it was possibly a buried bone or bit of fish. The old man stuck his hoe in the earth. When lo, a pile of gold gleamed before him. ओके, अब बेसिकली व्हाट हैपेंड, वन डे हिज डॉग म्यूको केम टू हिम एंड ही वाज
he was indicating the old man, how he indicates or attract attention of old man. He puts his paws against his legs, but the old man thought that he's playing with him and he did not mind it, and the old man ignored Muko. But the Muko kept on whining and running. So the old man thought that I should not ignore Muko. Instead of ignoring, I should follow him. So he followed him, and in the backyard the Muko was scratching the ground. So the owner thought might be he was searching for a fish or a bone, but the old man struck his hoe in the earth. Acha, what is hoe? H-O-E. Basically it is a tool which helps in digging. So when he was digging, suddenly he found gold, and the old man was really surprised कि भाई एक दिन क्या हुआ, उसका डॉग था ना, उसको वो उसके पास भागते भागते आया और उसके साथ उसको अटेंशन ग्रैब कर रहा था ओल्ड मैन की. कैसे? जो अपने पॉज थे वो उसकी टांग पे चढ़ा देता था, मतलब रख रहा था. तो उसको लगा ओल्ड मैन को कि भाई ये तो क्या है, मेरे साथ खेल रहा है. अब खेल रहा है तो उसने उनको उसको इग्नोर कर दिया. लेकिन क्या है, म्यूको जो था वो बार बार करे जा रहा था ऐसा. तो उसको लगा कि यार ये तो खेल नहीं रहा, ये कुछ मेरे को बताना चाहता है. तो जो ओल्ड मैन था उसने उसको फॉलो किया डॉग को. तो डॉग उसको बैकयार्ड लेके चला गया, अंदर पीछे घर के पीछे जो जगह होती खाली जगह उसको बैकयार्ड बोलते हैं. तो वहाँ पे क्या हुआ, जो डॉग था वो स्क्रैच करने लग गया, मतलब जो अर्थ था उस अर्थ है ना वहाँ पे, मतलब जो जगह थी ज़मीन को स्क्रैच करने लगा. तो ओल्ड मैन को लगा कि शायद से हो सकता है कोई फिश दबी हुई हो या फिर कोई बोन फिश दबी हुई हो, उसके लिए ही ऐसे कर रहा है. तो ओल्ड मैन ने क्या किया, अपना एक टूल होता है जिससे खुदाई कर सकते हो आप, तो वो उससे खोदने लग गया. एकदम से उसको क्या मिला, गोल्ड का पाइल ऑफ गोल्ड दिखा. तो बहुत ही सरप्राइज हो गया कि भाई ये क्या हुआ, ये मेरे को ये कहाँ पे मिला, मेरे मतलब इतने सालों से हूँ मैं और मेरे को तो कभी दिखा नहीं है ना, इसलिए थोड़ा सा एक सरप्राइज हो गया था गोल्ड के पाइल ऑफ गोल्ड को देख के. दस इन एन आर द ओल्ड कपल वर मेड रिच. द गुड सोल्स ब्रॉट अ पीस ऑफ लैंड, मेड अ फीस्ट फॉर देयर फ्रेंड्स एंड गेव प्लेंटीफुल टू देयर पुअर नेबर्स. एज फॉर द डॉग दे पेटेड हिम टिल दे नियरली स्मूदर हिम विद काइंडनेस. अब क्या हुआ, एकदम से ही घंटों में ही जो ओल्ड कपल थे जो था वो रिच हो गया, और उन लोगों ने एक लैंड खरीदी और वहाँ पे क्या पार्टी करी अपने फ्रेंड्स के साथ और नेबर के साथ, और खूब पार्टी करी. और जो खाना था वो उन्होंने अपने जो पुअर नेबर्स थे उनमें बांट दिया, और जो अपना डॉग था उसको प्यार करने लग गए, सहलाने लग गए वो लोग. जब तक उनका मन था वो उसको हेल्प करने लग गए, और उस जो डॉग था उसको अपनी बाहों में, मतलब अपने जैसे गोद में लेके उसको बस जकड़ लिया है ना, प्यार से किया, वैसे उसको हार्म नहीं करना था उनको. ठीक है, नेक्स्ट.
Now in the same village there lived a wicked old man and his wife, not a bit sensitive and kind, who had always kicked and scolded all dogs whenever any passed their house. Hearing of their neighbor's good luck, they coaxed the dog into their garden and set before him bits of fish and other dainties, hoping he would find treasure for them. But the dog, behind being afraid of the cruel pair, would neither eat nor move. अब वहीं पे क्या ना, एक कपल और रहता था जो बहुत ही ख़राब था, विकेट था, चालाक था, धूर्त था, है ना। वो बिल्कुल सेंसिटिव नहीं थे और हमेशा जो भी डॉग्स उनके घर के पास से मूव करते थे उसको डांटते थे और उसको परेशान, मतलब भगा देते थे डॉग को। तब उन्हें देखा कि यार ये हमारे पास में जो नेबर है उनके डॉग ने क्या किया था, गुड लक लेके आया है, है ना। तो उन्होंने उसको अपने गार्डन में कोक्स्ड मतलब होता है कोक्स कि परसुएड करना होता है, मतलब तो पर धोखे से ऐसा बोल सकते हो आप, मतलब बहला के फुसला के उसको अपने गार्डन लेके आ गए और उसको जो फिश के जो पीसेस हैं वो दी उसको। था उनको था कि ये फिशेस जो हैं पीस उनको खा के और हमें भी हमारे गार्डन में अगर कुछ है तो बता देगा। लेकिन जो डॉग था वो तो डर गया था उससे, क्योंकि उनका हमेशा से जो था बिहेवियर वो तो गंदा ही रहा था ना। तो डॉग जो था उसने जो ओट्स और जो थी वो सब तो खा पी लिए डॉक्टर और ये ओल्ड कपल के वहाँ पे, लेकिन वो फिर भी डरता था क्रूअल पेयर से। और वो मतलब सॉरी, उसने खाया कुछ भी नहीं था, तो उसने कुछ खाया भी नहीं और ना ही वो कोई मूव करा कि ट्रेजर को फाइंड करने में हेल्प भी नहीं करी उनकी, क्योंकि उसको डर लगता था उस कपल से। क्योंकि जो कपल था वो पहले तो डॉग्स को मारते थे, डांटते थे और भगा देते थे, तो इसीलिए म्यूको था वो थोड़ा सा शांत हो गया था और कुछ नहीं बोलता था। ठीक है, चलिए तो इसको पढ़िएगा आप एक बार। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो पैराग्राफ रिमेनिंग है हमारे, वो अपन नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। अभी तो आप इस चैप्टर को जितना मैंने पढ़ाया है उसको रीड करिएगा और जो क्वेश्चन आंसर्स हैं इसमें उसको अगर हो जाए तो करिएगा, नहीं होए, नहीं समझ में आ रहा है तो मत करना। ठीक है, और जो कोई प्रॉब्लम है वो मेरे से पूछ लेना आप लोग।